देश में बने विपक्षी गठबंधन इंडी अलायंस की सोच को आप देखें। तमिलनाडु के मंत्री, तमिलनाडु के नेता, डीएम के नेता सनातन धर्म को गाली देते हैं, अपमान करते हैं सनातन धर्म का। फिर कुछ विपक्षी नेता, इंडी गठबंधन में शामिल नेता, जिनको आर्टिकल 370 पर प्रॉब्लम है, वो चाहते हैं कि 370 वापस जम्मू कश्मीर में लागू कर दिया जाए। कुछ विपक्षी नेता, इंडी अलायंस के कुछ नेता नॉर्थ इंडिया के लोगों को गौमूत्र कहते हैं। और ये कहानी यहाँ नहीं रुकती। विपक्षी गठबंधन के ऑलमोस्ट सारे ही नेता ऐसे हैं जिनकी सोच इतनी गिर चुकी है नरेंद्र मोदी का विरोध करने के चक्कर में कि वो आए दिन देश की जनता का, देश का अपमान करते हैं।